देश के लिए वायरस बने नक्सलियों पर भी अब वायरस का खतरा है। जी हां, नक्सलियों को अब कोरोना का डर सताने लगा है। कोरोना से बचने के लिए नक्सली उन सदस्यों की छुट्टी कर रहे हैं जिन्हें सर्दी, खांसी और जुकाम की शिकायत है। कई नक्सलियों को खांसी और जुकाम है, जिससे उनमें खलबली मची हुई है। दरअसल बीजापुर पुलिस को एक महिला संदिग्ध हालत में मिली। महिला ने बताया कि उसका नाम सावित्री है और वो नक्सल संगठन में काम करती है, लेकिन सर्दी, खांसी और जुकाम की शिकायत पर उसे छुट्टी दे दी गई है। सावित्री ने बताया कि संगठन में कई साथ खांसी और जुकाम के पीड़ित हैं और जिससे उनमें खौफ है, और फिलहाल पुलिस ने महिला को हिरासत में लेकर क्वारंटीन सेंटर भेज दिया है, जहां से उसके स्वस्थ होने के बाद कार्रवाई की जाएगी। वहीं पर पुलिस ने गांव के लोगों से अपील की है कि कोरोना के भय से जो भी नक्सली गांव आए उसकी सूचना पुलिस को दें, जिससे उनके इलाज को लेकर आवश्यक कदम उठाए जा सके। इस पर ज्यादा जानकारी देने के लिए दिवेश तिवारी हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। दिवेश, फोन लाइन पर हमारे साथ जुड़े हैं। दिवेश, क्या कुछ जानकारी इसको लेकर? देश में जो वायरस है अब उसका खतरा नक्सलियों को सता रहा है? देखिए, सुमित्रा छिपा, उसकी उम्र 32 साल है, जो 2010 से माओवादी संगठन में सक्रिय होने का आरोप उसके ऊपर लगा है और नक्सलियों के दल के द्वारा उसे छोड़ दिया गया था। बाद में उसे पकड़ा गया और फिलहाल क्वारंटीन सेंटर में रखा गया है। उसके हवाले से जो बात सामने आई है उसके मुताबिक नक्सली जो है, जिन लोगों को सर्दी, खांसी, जुकाम यानी कोरोना के जो प्राथमिक लक्षण है वो अगर दिखाई दे रहे हैं तो उनको अपनी टीम से अलग कर रहे हैं। ये बात निकलकर सामने आई है। जी, तो अभी एक ही महिला नक्सली सामने आई है या और भी लग रहा है कि नाम सामने आ रहे हैं? देखिए, फिलहाल तो एक ही महिला सामने आई है, लेकिन उसके बताए अनुसार नक्सली बहुत से लोगों को ऐसे अपनी टीम से अलग कर रहे हैं, लेकिन उनमें से कोई भी अब तक नहीं पकड़ा गया है। केवल एक सुमित्रा ही है जो इस समय क्वारंटीन सेंटर में है, लेकिन उसके बताए अनुसार कई ऐसे लोग हो सकते हैं, लेकिन उसके बारे में न तो पुलिस को जानकारी है, न तो जो वहाँ के लोकल्स हैं वो इसके बारे में बता पा रहे हैं। लेकिन दावा जरूर किया जा रहा है कि नक्सली बड़ी संख्या में अपने जो साथी हैं जिनके भीतर कोरोना के सामान्य लक्षण दिखाई दे रहे हैं, भले ही वो सामान्य सर्दी जुकाम क्यों न हो, लेकिन उनको छोड़ा जा रहा है, अलग से टीम से अलग किया जा रहा है, ताकि संक्रमण का खतरा जो है वो नक्सलियों के जो बाकी टीम मेंबर्स हैं उन पर ना हो। शुक्रिया आपका देवेश जानकारी देने के लिए।